दोस्तों, अगर आप इस तरह की एलईडी की रिपेयरिंग सीखना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके बताएं, तो हम उसके ऊपर वीडियो बना कर देंगे। ठीक है दोस्तों, देखिए ये दिवाली में जो हम लगाते हैं इस तरह की एलईडी, ये वाली एलईडी लाइट है, ये घूमने वाली एलईडी लाइट है। देखिए दोस्तों, कि अगर रिपेयरिंग आप सीखना चाहते हैं, आप पूरी डिटेल की वीडियो आप चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके बताएं, हम इसकी पूरी रिपेयरिंग की वीडियो आपको बनाकर अपलोड करके देंगे। वहां से आप पूरी अच्छी तरीके से सीख सकते हैं और घर में ही, अपने घर में ही इसको रिपेयरिंग कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, हम इसके ऊपर वीडियो जल्द से जल्द आपको बना कर देंगे। ठीक है दोस्तों।